अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज मैं शेयर करूँगी आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त मसाला चाय की रेसिपी। ये चाय बहुत ही ज़बरदस्त बनती है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। इसके बहुत सारे बेनिफिट हैं। कुछ बेनिफिट मैं आपके साथ चाय बनाते बनाते शेयर करूँगी। आपने इस वीडियो को अच्छी तरह से देखना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियोज़ को लाइक करना है। चलिए जी हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने एक पैन ले लेना है। इस पैन में मैंने 1 कप का चौथा हिस्सा मैंने पानी शामिल कर लिया। अगर आपका दूध बहुत ही पतला होता है तो आपने जस्ट दूध ही शामिल कर लेना डायरेक्टली। उसमें मैं शामिल करूँगी छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, 2 इलायचियाँ और बादियान का छोटा सा फूल, अदरक का टुकड़ा छोटा सा और थोड़ी सी सौंफ। ये 1 कप की आपको मैं रेसिपी बता रही हूँ। आपने ये सारी चीज़ें इसमें शामिल करके इसको 2 से 3 मिनट हल्की सी आंच पे पका लेना है, यहाँ तक कि इसका कलर ऐसे प्यारा सा बन जाए। उसके बाद हम इसमें अपनी चाय की पत्ती शामिल करेंगे। चाय की पत्ती आपने अपने अकॉर्डिंग शामिल करनी है, जितनी आपको पसंद है। उसके बाद मैं इसमें शामिल करूँगी दूध। जितना मैंने पानी डाला था ना, उतना मैंने हिस्सा कम छोड़ के मैंने इसमें दूध शामिल कर दिया। अब हमने इसको 3 से 4 बॉयल आने तक पकाना है। अच्छी तरह ये पक जाए और सारे जो मसाले हमने ऐड किए हैं इसका जायका इसके अंदर आ जाए। ये चाय नज़ला ज़ुकाम के लिए, खांसी के लिए बहुत ही बेनिफिट है। इसके अलावा आप मौसम जैसे चेंज हो रहा है, बच्चों का गला ख़राब हो जाता है, तो ये बहुत ही बेनिफिशियल चीज़ है आपके लिए। सर्दी लगने से बचाती है और इसके अलावा अगर सर दर्द की शिकायत में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा बनता है। अगर आपके घर अचानक से गेस्ट आ जाए तो ये डिफरेंट सी आप चाय उनके सामने बना के पेश करें तो उनको इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगी। चलिए जी, चाय हमारी रेडी हो चुकी है। इसमें अभी तक मैंने मीठा करने के लिए चीनी या कोई चीज़ ऐड नहीं की। अब मैं साथ ही आपको बताऊंगी कि इसमें मैंने क्या शामिल करना है। उसको हमने पकाना नहीं है, जस्ट एंड पे शामिल करना है। तो अब हम इसको कप में डाल लेंगे, अपने प्यारे से कप में। इसके बाद मैं इसमें शामिल करूँगी शहद। शहद की आपको पता ही है बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं, तो इसमें मैं शहद शामिल करूँगी, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है। मेरे पास खालिश शहद नहीं था, अगर खालिश होगा तो आप वो लाजमी ऐड करें। ये मैं मरहबा का मैंने ऐड किया है। देखिए जी, माशाल्लाह ज़बरदस्त हमारी चाय तैयार हो चुकी है। आप लोग ज़रूर ट्राई करना और मुझे ज़रूर बताना। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।